وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم من أرادنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل قيده في نحوه واجعل تدبيره تدميرا عليه اللهم رد كيد القائدين إلى نحورهم اللهم انصرنا على من بغى علينا اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين وقال النبي صلى الله عليه وسلم يوشك أن يأتي على الناس زمان لا يبقى من الإسلام إلا اسم وإن من القرآن إلا رسم ومساجدهم عابرة وهي خراب من الهدى وعلماء شر من تحت أديم السماء أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم عزیز بزرگوں اور دوستوں, اس دنیا کے اندر زندگی گزارنے کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ تو وہی ہے کہ جس طریقے سے آدمی اللہ کا کبھی نہیں پہنچ سکتا, جس کو دنیا والوں نے طے کیا عملی طریقہ, ان کے لائن کا طریقہ, اور ایک وہ طریقہ ہے جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت انبیاء علیہ السلام کے ذریعے سمجھایا, اور تاریخ شاہد ہے اس بات پر کہ اللہ نے دنیا اور آخرت میں انہی کو کامیابی عطا فرمائی ہے جنہوں نے انبیاء علیہ السلام والے طریقے کو سمجھا, جنہوں نے انبیاء علیہ السلام والی محنت کو سمجھ کر اپنے لیے ضروری سمجھا اور اس کو کرنے والے بن گئے. اللہ نے انہیں لوگوں کو کامیاب, چاہے ان کے ضابطے کے اندر دنیا کے سامان ہو یا نہ ہو, ان کے پاس دنیا میں زندگی گزارنے کا سامان ہو یا نہ ہو, لیکن اللہ نے کامیاب کر کر دکھا ہے. ہر زمانے کے اندر یہ چیز برابر چلتی ہوئی آئی, کسی زمانے کے اندر اس چیز کے اندر کمی نہیں, جس زمانے کے اندر اہمیت ختم ہو جاتی تھی اس محنت کی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ دوسرے نبی کو بھیج کر اس کی عظمت کو برقرار رکھتے تھے. یہ سلسلہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے برابر چلتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وقت آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو ظاہر کرنے کا, اس وقت عرب کے اندر ایک فن چلا کرتا تھا, جس فن کے اوپر زبانی فن تھا, لسانی فن تھا, شعر و شاعری عرب کی تاریخی والا فن تھا, ایک دوسرے کو اس کے اندر پڑھائی چلا دیتے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے قرآن جیسی فصیح کتاب عطا فرمایا, ہدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب, کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ کتاب دی کہ جس کا ایک حرف اگر پڑھا جائے زمین کے اوپر تو اللہ اس پر اس کے لیے 10 نیکیاں لکھ دیتے, 10 گنا معاف فرماتے, 10 درجے کو بلند کرتے ایک حرف کے پڑھنے پر. پورے قرآن کریم میں 30 پارے ہیں, 114 سورتیں, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر 6666 آیات جمع فرمائی. اب ایک حرف کی اگر لگانے جائیں قیمت آخرت کے اعتبار سے میرے عزیز بزرگ اور دوستوں کتنا ہوگا ہم بتا نہیں سکتے اس کے بارے میں. تو پڑھنے پر یہ ہے, عمل کرنے پر کیا ملیں گے وہ اللہ تعالیٰ ہی بتا سکتے. ایک بزرگ سے ان کے کسی مرید نے کہا, ایک پیر صاحب سے ان کے کسی مرید نے پوچھا کہ حضرت یہ جو بتایا جاتا ہے جماعت میں اس عمل پر یہ ثواب ہے, اس پر اتنا 700 قدم پر 700 نے کیا, اور یہ ساری چیزیں کیا, اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں, یہ بات کہاں تک سچ ہے؟ اس بزرگ نے ان سے کہا کہ یہ تو اتنا ہی بتلاتے جتنی ان کے علم میں بات ہے, اس کے قدم اٹھانے پر کیا دینے والے یہ اللہ ہی بہتر جانے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا دور ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا دربار لگا ہوا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ایک جماعت کو روانہ فرمایا, دوسری جماعت آئی, کارگزاری لے رہے تھے, کارگزاری لے رہے تھے تو آپس میں مشورہ کرنے والوں کے اندر یہ بات چھڑ گئی, ہاں اس وقت کے اندر ثواب کے اعتبار سے یہ شخص اچھی نماز پڑھتے, کسی نے کہا نہیں ثواب کے اعتبار سے بڑے ہوئے یہ شخص, ہاں ان کا کام اچھا ہے, یہ اچھی کیا ہے ملاقاتیں کرتے, کسی نے کہا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے کہ اس وقت میں سب میں زیادہ ثواب کا حاصل کرنے والا امیر المؤمنین, سارے کاموں پر نگاہ رکھے ہوئے,
बस हर एक अपने हिसाब से बात कर रहा था। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला फरमाने लगे, क्या मैं तुम्हें वो शख्स ना बदला दूं जिसका सवाब उन सारी चीजों से ज्यादा जिसका तुमने जिक्र किया। कहने वाले कहने लगे, अमीरुल मोमिनीन आपसे भी बड़ा होगा। हजरत उमर फरमाने लगे कि अमीरुल मोमिनीन से भी बड़ा उसका सवाब है, अमीरुल मोमिनीन से भी उसका बड़ा सवाब है, यानी वो बड़ा सवाब वाला है। सहाबा ने पूछा हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से कि जरा बताए तो सही आप हमको कि वो शख्स कौन है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला फरमाने लगे, वो आदमी जो अपने घर बार और अहल आयाल को छोड़कर अल्लाह के रास्ते में निकला हुआ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चीज हजरत सहाबा को समझाई थी कि एक कदम उठता है और अल्लाह ताला कितनी मदद फरमाएंगे, ये सहाबा के मुशाहदे में अमल आए। अमल मुशाहदा ये एक ही हो गया था सहाबा का, इसलिए हर हाल में सहाबा निकले इस आयत को सामने रखते हुए इन फिर उफिका फमति पाला, सारी मेहनत का लुबे लुबाबी यही मेरा दिल में बोल। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को आखिरत के ऊपर तैयार फरमाया, आखिरत का इंतजार, आखिरत के ताल्लुक से क्या होने वाला है, और सारे उसी मेहनत पर लगे हुए। उनके बाजारों के अंदर वो माहौल कायम था, उनके घरों में वो माहौल कायम था, उनके बस्तियों में वो माहौल कायम था, हर जगह वही माहौल कायम था कि आखिरत से लोग चुनते हुए हमेशा आखिरत का खौफ उनके नजरों के सामने रहता, कभी अपनी आखिरत को छोड़कर आखिरत को भूलकर जिंदगी नहीं गुजारते। इसलिए कि उस लाइन की मेहनत उन सब ने की थी, मर्दों ने भी की थी, मस्तूरात ने भी की थी, बच्चों ने भी की थी, बच्चों के भी ये जज्बे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का दौर है, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु रात में गश्त कर रहे हैं, गश्त करते हुए हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु बस्ती से बाहर निकलने लगे तो एक घर से आवाज आ रही थी, माँ कह रही थी, बेटी दूध के अंदर पानी मिला, दूध के अंदर पानी मिला। बेटी कहने लगी, बच्ची कहने लगी, अम्मा अमीरुल मोमिनीन ने मना फरमाया है, अमीरुल मोमिनीन ने मना फरमाया है। माँ तो इम्तिहान लेना चाहती थी कि मेरे बच्चे के अंदर घर के तालीम का असर कितना हुआ। अब तक हम तालीम को छोड़ के समझ जाते हैं कि हम असरदार हो जाए, घर की तालीम को छोड़कर हम समझते हैं आगे बात हमारे दिल में उतर जाए, ये कभी नहीं उतरेंगे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मर्दों को खुरूज के मामले में जो मामिन बने वो घर का तालीम वाला अमल बना है, उनके घर वालों का जो जहन बना है, बच्चों का जहन बना है, वो तालीम के अमल से। एक एक बच्चा ऐसा तैयार हुआ था, एक एक बच्चा ऐसा तैयार हुआ था कि अब तक बालिग नहीं हुआ लेकिन बालिग होने के बाद क्या काम करने का अल्लाह उसे हुक्म दे रहे उसके करने के लिए बचपन ही से तैयार होकर आता था मैदान। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु जंग के मैदान में बदर में खड़े हैं, अपने दाएं और बाएं तरफ देख रहे हैं, कोई नहीं है। फिर कुछ देर बाद देखते हैं तो दो छोटे बच्चे आकर खड़े हो गए, एक का नाम माज था, दूसरे का नाम माविज था। देखकर कहने लगे अपने दिल में हसरत से कि ए अब्दुल रहमान, क्या अच्छा होता अगर तेरे बाजू में दो मजबूत साथी होते, ये बच्चे क्या काम देंगे तुझे, ये बच्चे क्या काम देंगे तुझे। बच्चे पूछने लगे, चाचा आप क्या अबू जहल को जानते हो। सवाल पर बड़ी हैरत हुई, ये बच्चे हैं और अबू जहल के बारे में क्यों पूछ रहे हैं, ये बच्चे हैं और अबू जहल के बारे में क्यों पूछ रहे हैं। हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला ने उनसे पूछा कि अबू जहल से तुम्हें क्या काम है। वो कहने लगे कि हमने सुना है ये बात, हमने सुनी है ये बात उस समय के अंदर बच्चे मस्जिद में नहीं दाखिल होते थे, घरों का माहौल ही ऐसा था कि सारी तरबियत उनको वही सिखलाई जाती, सारा काम वही समझ में आता था। अपनी माओ को करता हुआ देखते थे, घर के अंदर मस्तूरात को करता हुआ देखते थे, अपने बड़ों को करता हुआ देखते थे, जिसकी वजह से उनकी तबीयत उन चीज की तरफ चल पड़ती। आज बाप तो नमाज पढ़ रहा है लेकिन घर का यह हाल है कि बेटा उस चीज पर जमा होना नहीं चाहता, बाप तो नमाज पढ़ रहा है मगर बेटा उस पर नमाज नहीं पढ़ना चाहता, कहीं घर की खातून नमाज पढ़ रही तो शोर नमाज पढ़ना नहीं चाहता, कहीं घर की खातून नमाज पढ़ रही तो शोर नमाज पढ़ना नहीं चाहता, कहीं माँ बाप दोनों हैं तो बच्चे नहीं, कहीं बच्चे हैं तो माँ बाप लगे हुए नहीं, वो सारा इसी वजह से कि घर के अंदर तालीम का माहौल खत्म हुआ है। बुनियादी अजीज मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, बुनियादी काम है घरों का तालीम। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने बड़ी बड़ी हुकूमतों को जो ललकारा है उसके अंदर हजरत सहाबा कराम की घर की खवातीन बहुत बड़ी मामिनो मददगार बनी, बहुत बड़ी मामिनो मददगार बनी। सहाबा
رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین جنگ کے میدان میں جو جمع ہیں اور ان کے پیر ایک دم مضبوطی سے جمے, اس میں سب میں بڑا رول ان کے گھر کی خواتین کا, ایسے مطمئن کر کر ان کو اللہ کے راستے میں روانہ کر دی تھی کہ واپسی کا خیال ان کے دل میں نہیں آتا, واپسی کا خیال ان کے دل میں نہیں آتا تھا. ہم یہ عرض کر رہے تھے شروع کے اندر, بتائے حضرت معاذ رضی اللہ اور معاویہ کے پہلے وہ واقعہ بتائے تھے. اس وہ خاتون اپنی بچی کا امتحان لے رہی تھی کہ گھر کے تعلیم تھے کتنا ان کے اندر یقین بنا, کتنا یقین تبدیل ہوا کہ پانچ اعمال کے ساتھ ہمیں جو تعلیم کرنے کو کہا جا رہا ہے میرا عزیز بزرگ اور دوستو, یہ بہت بنیادی عمل ہے, بہت بنیادی عمل ہے. ہم دیکھیں مہانہ جوڑ کے اندر اسی کی کمی ہو رہی, مہانہ جوڑ کے اندر یہ کارگزاری نافذ پوچھ رہی, جس کی وجہ سے میرا عزیز بزرگ اور دوستو خروج ہمارا متاثر ہو رہا ہے, خروج ہمارا متاثر ہو رہا ہے. اجی آپ چلے گئے تو گھر کا کیا ہوگا, آپ چلے گئے تو ابا دکان کا کیا ہوگا, آپ چلے گئے تو یہ کیا ہوگا. یہ بھول گئے ہیں کہ پالنے والا میں ہی نہیں, پالنے والے اللہ ہیں. اس کائنات کے ذرے ذرے پر ایک اللہ کی حکومت چلتی ہے. اس کائنات میں براہ راست رہنے کا سبب اور کوئی چیز ہے تو دعوت اللہ کی محنت ہے, یہ بھول گئے ہیں. اس لیے کہ گھروں کے اندر وہ ماحول ختم ہوا, گھروں کے اندر وہ مذاکرے ختم ہو گئے. جن مذاکروں سے آخرت کی یاد تازہ ہو جاتی تھی, جن مذاکروں کو کرتے کرتے آدمی اپنے یقین کو ناپ لیتا تھا کہ میرا کتنا یقین بنا ہوا, آج مطمئن ہو کر بیٹھا ہے, کچھ نہیں کر رہا ہے لیکن پھر بھی مطمئن ہے کہ میں کام والا ہوں اور میرا تعلق اللہ سے ایسا جڑا ہوا. حضرت صحابہ کرام اتنے بنے ہوئے تھے, اندر سے پہاڑ جیسے مضبوط ایمان والے تھے, لیکن وہ بھی اپنی ذات کے متعلق مطمئن نہیں, وہ بھی اپنے ذات کے متعلق مطمئن نہیں رہتے. ہمیشہ ایسی فکر رہتی تھی کہ اگر اللہ آج موت دے پتہ نہیں ہمارا کیا بنے گا, پتہ نہیں ہمارا کیا بنے گا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جیسا شخص یہ کہنے لگے اپنے موت سے پہلے, اے ابو بکر کاش تو کسی مومن مرد کے بدن کا بال ہوتا, کاش تو کسی مومن مرد کے بدن کا بال ہوتا, کیا ہے کل اللہ تعالیٰ اس سے کوئی حساب تو نہ لیتا. پھر کبھی کہتے کہ اے ابو بکر کاش تو کوئی دمبا ہوتا, کاش تو کوئی دمبا ہوتا, یہ لوگ تجھے لاتے تجھے اچھا کھانا کھلاتے تجھے اچھا پانی پلاتے تیرا بڑا خیال رکھتے, اور جب تو موٹا ہو جاتا جب تو قابل ذبح کے قابل ہو جاتا تو لوگ تجھے اللہ کے نام پر ذبح کرتے, پھر کیا ہے تیری بوٹی بوٹی بناتے, پھر کھانوں کی الگ قسموں میں بنا کر تجھے کھا جاتے, پھر تو ان کے پیٹوں میں چلے جا کر بندگی کے راستے سے نکل جاتا اور وہ غلاست و نجاست سوکھ کر ختم ہو جاتی, کل اللہ کے نزدیک تو حساب تو دینے کے قابل ہوں. یہ خوف تھا حضرت صحابہ کرام کا. میرا عزیز بزرگ اور دوستو ہم مطمئن ہو کر بیٹھے, حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اطمینان والا راستہ یہ منافقت والا راستہ ہے. کیا فرماتے تھے حضرت؟ جو مطمئن ہو گیا وہ نفاق والا ہے, جو مطمئن ہو گیا وہ نفاق والا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارے میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بخاری شریف میں لکھا ہے دائم الفکر لیست الراحہ, ایسے نبی جی ہے کہ جن کے دین کو جن کی شریعت کو جن کے مذہب کو اللہ نے قیامت کے لیے کامیابی کا ذریعہ بنایا ہے. اے نبی جی آپ کے طریقے قیامت تک چلتا رہے گا, آپ کی کتاب قیامت تک باقی رہے گی, جو بھی عمل کرے گا ہم جنت دیں گے. اس کے باوجود بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مطمئن نہیں, بلکہ بڑی محنت میں لگے. صحابہ کرام دیکھ کر کہہ کرتے تھے اللہ کے رسول کو ابھی کبھی ہم نے چین و سکون کی حالت میں نہیں دیکھا, دیکھنے والے خود کہہ رہے لیست الراحہ, کبھی آپ پر کیا ہے بغیر فکر والا دور نہیں گزرا, ہمیشہ فکر میں رہتے تھے, ہمیشہ فکر میں ہمیشہ کڑن میں رہتے تھے. کڑن اس بات کی تھی میرا عزیز بزرگ اور دوستو پوری امت کس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے چل کر آخرت والی محنت پر اپنا سب کچھ قربان کرنے والے بنے, آخرت والی محنت پر اپنی جان کو مال کو لگانے والے بنے. آخرت والا راستہ انہیں اتنا محبوب ہو کہ ان کی جان اور ان کی مال ان کے سامنے بحث ہو کر رہے. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے میرے بزرگوں اور دوستوں, حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اللہ کے دین کو عالم میں پھیلنے سے ہماری جان اور مال نے روکے رکھا ہوا. یہ فرماتے تھے حضرت
कि हमारी जान और माल के कीमती होने ने अल्लाह के दीन को आलम में फैलने से रोके रखा, वरना दीन तो सब का फैल जाता। दीन तो हम अपनी जानों को, हम अपने मालों को बड़ा समझ कर बैठे। हजरत सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन के हालात में मिलता है, हजरत सहाबा कराम ने दीन को इतनी बड़ी चीज समझी थी, इतनी बड़ी चीज समझी थी कि दीन से और आमाले दावत से बड़ा हुआ इनके पास और कोई अम्र नहीं था। दीन से और आमाले दावत से बड़ा हुआ कोई अम्र नहीं था, कोई अम्र नहीं था। अपने दीन को अपने हाथ से छुटता हुआ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते थे। सहाबा की जमात जब रुस्तान और रस्सान के महल में पहुंची है और महल में पहुंचने के बाद फिर ललकार कर वापस निकली है, तो उनसे ये कहा गया था कि ये लोग वो लोग हैं जैसे तुम शराब पीने को महबूब समझते हो कि बगैर शराब के तुम जी नहीं सकते, ये वो जमात है कि मौत को इतना महबूब रखते हैं। ये वो लोग हैं जो मौत को इतना महबूब रखते हैं, हाँ, कि तुम इनको क्या मारोगे। ये चाहते ही है कि हम इस रास्ते के अंदर अल्लाह के नाम पर हमारी गर्दन कट जाए, इनका मकसूद यही, इनको तुम क्या मार सकते हो। बादशाहों ने कहा जिनके ये अज़ाइम है उनको कोई रोक नहीं सकता। तो उस जमाने में मेरा दिल बुजुर्ग और दोस्तों, दीन जो 100% फैला हुआ था, दीन पर हर कोई जो मुश्तमे था, उन्होंने मेरा दिल बुजुर्ग और दोस्तों घर के तालीम से अपने अंदर के माहौल को बदला था, घर की तालीम से अपने अंदर के माहौल को बदला था। कैसा यकीन बदला था मेरा दिल बुजुर्ग और दोस्तों। वो माँ कह रही है अपनी बच्ची से, बेटी दूध में पानी मिला, फिर बच्ची कह रही है अम्मा अमीरुल मोमिनीन ने मना फरमाया। माँ इम्तिहान के लिए कह रही है कि देखो तो सही मेरे बच्ची के अंदर कितना ईमान बना, कितना छह सिफात के मुजाकरे के जरिए उसके अंदर का यकीन बना, कितना तालीम के अमल से उसका दिल मुतासिर हुआ, जरा मैं देखू तो सही। पूछ रही है कि अमीरुल मोमिनीन तो हाँ तुझे नहीं देख रहे, तू मिला सकती है पानी। बेटी कह रही है अम्मा अमीरुल मोमिनीन यकीनन नहीं देख रहे, लेकिन अल्लाह तो देख रहे, अल्लाह तो देख रहे। ये मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों माहौल था, इसलिए हम घर की तालीम को मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों इसके ताल्लुक से जरा फिक्रमंद हो। घर की तालीम का अमल जब हमारा मजबूत होगा मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों, तो घर का हर एक फर्द आखिरत से जुड़ेगा, घर का हर एक फर्द आखिरत से जुड़ेगा, आखिरत वाली मेहनत से जुड़ेगा, अपने जान और माल से ज्यादा कीमती वो इस रास्ते की मेहनत को समझेगा। उसके सामने उसकी जरूरतें, उसके सामने उसका सामान, उसके सामने उसके ऐश और इशरत के नक्शे ये हल्के नजर आएंगे। लेकिन मेरा जी बुजुर्ग और दोस्तों, उसके लिए जरूरी है कि घर के अंदर तालीम वाला माहौल कायम। जब घर के अंदर तालीम वाला माहौल कायम होगा मेरा जी बुजुर्ग और दोस्तों, तो उसके फायदे हमें अपनी ज़ाती जिंदगी में नजर आए, उसके फायदे आखिरत के एतबार से जो अल्लाह और उसके रसूल ने कहा है वो तो होकर ही रहेंगे, लेकिन दुनिया में भी उसके फायदे से हम खाली नहीं हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के जमाने में हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के साहबजादे अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अपनी जमात को लेकर गुजर रहे थे। उनका गुजर एक जंगल पर हुआ। जब जंगल में से जाने लगे तो उनका खाने का सामान गुम हुआ था या फिर खाने का सामान खत्म हुआ था। वो लोग पानी की तलाश में आगे बढ़े। उन्होंने देखा एक चरवाहा है और वो अपनी बकरियों को चरा रहा है। ये हजरत उनके पास गए और उससे कहा कि हमें प्यास लगी है, तो उसने दूध निकाल कर दे दिया, उसने दूध निकाल कर दे दिया कि आप पी लो। ये भी काबिले गौरव की बात है मेरा अजीज बुजुर्ग दोस्तों। उस जमाने के अंदर मेहमान नवाजी का और ऐसा इकराम था, चाहे तुम्हारा कोई भी मजहब हो लेकिन एक इंसान हो तुम, इसके लिए जरूरी है कि तुम क्या है। कोई पूछता भी नहीं था जी बात की, उस जमाने में लिखा है तारीख के अंदर कि कोई पूछता भी नहीं था, अगर किसी को प्यास लगे और बकरी उसकी मिल्कियत में नहीं है, वो उसका मालिक नहीं है, लेकिन अगर इसने इसका दूध पी लिया तो कोई उस जमाने में मुतालबा नहीं होता, उस जमाने में कोई मुतालबा नहीं होता था। इससे बात समझ में आती है, हजरत फरमाया करते थे जब तक ये उम्मत ज़कात अदा करने वाली थी, हजरत इब्न अब्बास फरमाया करते थे जब तक ये उम्मत ज़कात अदा करने वाली थी, दुनिया इसको अपने मालों को लाकर इसके सामने पेश करते थे, हम तुम्हारे मुल्क में रहेंगे, हम तुम्हारे पड़ोसी बनकर रहेंगे, ये हमारा माल इतना हम तुमको देंगे, लेकिन हमारी जान और माल का हमारी ज़ाते महफूज हो जाएंगे तुम्हारे पास। और आज उम्मत ने ज़कात देना जरूरी नहीं समझा, तो आज लोग इससे टैक्स वसूल करना शुरू कर देंगे। हजरत मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे हजरत के बयान के अंदर, हम ये अर्ज कर रहे थे कि दूध जैसी चीज इस जमाने में तो पानी पर भी टैक्स लगा,
इस जमाने में पानी पर भी टैक्स लगाए, वो मशरूब और वो शय और वो चीज जो अल्लाह की मखलूकात में तो इतना आम है कि हर जगह ये चीज नायाब है, मिल जाती है, लेकिन उस पर भी टैक्स लगाया गया। ये मेरे अजीज बुजुर्ग और दोस्तों, मुसलमानों के ज़कात अदा न करने की नहुसत, मुसलमानों के सदकात रोकने की नहुसत। जब ये उम्मत अपने माल को रोक लेंगी, अल्लाह जमीन के मसाइब इनके ऊपर रारिद कर देंगे, अल्लाह जमीन की चीजों को इन पर तंग कर देंगे। ये हदीस की बात, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी मेहनत की थी, खुलफाए राशिदीन ने ऐसी मेहनत की थी, हजरत सहाबा कराम ने ऐसी मेहनत की थी, ताबईन ने, तबे ताबईन ने ऐसी मेहनत की थी कि सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह की हुकूमत चलती थी जमीन, एक अल्लाह का निजाम चलता था, इससे हटकर कुछ नहीं चलता। एक दौर ऐसा भी आया था, हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह का जमाना है, उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के गवर्नरों ने, उनके जमाने के गृह मंत्रियों ने उन्हें एक खत लिखकर भेजा कि अमीरुल मोमिनीन, हम अपने मालों को अपने सरों पर टोकरा बनाकर पूरे शहर का चक्कर लगाते, मगर शाम तक कोई फकीर और कोई मिस्किन हमें नजर नहीं आता। क्या कह रहे, हम अपने मालों को लेकर रोजाना पूरे शहर का चक्कर लगाते, शाम में ना उम्मीद होकर वापस आते, वो माल हमारे पास वापस आ जाता है, इस माल को लेने वाला कोई मिस्कीन कोई गरीब रास्ते पर नजर आने के लिए तैयार नहीं। एक वो वक्त भी था जब ये उम्मत ज़कात अदा कर रही थी, सारी चीजें बराबर थी। आज लोगों ने तिजोरियों के अंदर और बैंकों के अंदर पैसे को महफूज करना समझा, ये महफूज हो जाएंगे, ये नहीं जानता कि अगर अल्लाह इसके जिस्म के अंदर किसी चीज को कमजोर कर दे, किसी चीज के अंदर ज़ोंब पैदा कर दे, इसकी जमा हुई दौलत अल्लाह एक ही सेकंड में सारी खत्म करने पर कुदरत रखती है। हजरत सहाबा कराम ने अपने मालों को लोगों पर लगाया, इस्लाम को फैलाने के लिए, इस्लाम के मजहब को, इस्लाम के परचम को आलम में बुलंद करने के लिए अपनी जान और माल को लगाया। मेरा अजीज बुजुर्ग, तब जाकर ये दीन चलता। हम समझते हैं कि हमारी जान भी महफूज रहे, हमारा माल भी महफूज रहे, और अल्लाह का दीन चलके कैसे होगा। एक आदमी गाड़ी तो चलाना चाहता है, लेकिन चाबी लगाकर गाड़ी ऑन नहीं कर रहा, तो कहां से उसकी गाड़ी चलेगी। अच्छी गाड़ी है, पेट्रोल भरा हुआ है, एसी लगी हुई है, और वो चाहता है कि अभी गाड़ी मुझे पहुंचा दे, इसने स्विच ही ऑन नहीं किया, तो आप मेरे अजीज बुजुर्ग बताओ कैसे हो। बस यही हाल है कि अमाल को छोड़कर हम चाहते हैं कि सारी चीज हो, मगर ये नहीं हो। हजरत सहाबा कराम ने अपना सब कुछ लगाया, सब कुछ लगाया। सीरत में बात मिलती है कि एक वो खातून थी जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहने लगी, या रसूलल्लाह, ये मेरा नौमौलूद बच्चा है, ये गोद वाला बच्चा है, आप इसको अल्लाह के रास्ते में ले जाइए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखकर कहते हैं उससे कि इसका मैं क्या करूंगा। वो कहने लगी, या रसूलल्लाह, शोर अल्लाह के रास्ते में आगे उस रास्ते पर पहुंच गए जिसकी आपने दावत दी थी, अब अल्लाह के रास्ते में देने के लिए मेरे पास एक फूटी कौड़ी नहीं है, यही मेरी मिल्कियत है, यही मेरी औलाद है, मैं चाहती हूँ कि इस मर्तबा भी मेरे घर से अल्लाह के दीन का तकाज़ा पूरा। सीरत के अंदर है, उन माओ ने, उन बहनों ने अल्लाह के दीन को इतनी अजमत दी थी, जिसकी वजह से मेरा दीन और दोस्तों इंसाफ वाला माहौल कायम था, बाजारों में इंसाफ, गलियों में इंसाफ, बस्तियों में इंसाफ, घर घर के अंदर इंसाफ था, कोई किसी के हक मारने को तैयार नहीं, हर कोई किसी के हक को अदा करने वाला था, हुकूक का दीन इतना समझा था, इतना घोल कर सलाम ने एक दूसरे को पिलाया था कि कोई किसी पर कभी जबरन जुल्म नहीं करता, किसी पर नहीं करता, ऐसा इंसाफ कायम फरमाया था कि झूठ का नामो निशान नहीं था, धोखा देने का नामो निशान नहीं था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दो शख्स आए, यहूदी था और एक तालिब मुनाफिक था। किसी मसले को लेकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके दरमियान फैसला किया, ये जमीन इसकी और ये जगह इसकी है। जब वो दोनों शख्स हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से निकले, वह कहने लगा फैसला बराबर नहीं हुआ, वो कहने लगा फैसला बराबर नहीं हुआ, चलो हम उमर रजी अल्लाह अन्हु के बड़े फैसले करने वाले। जब ये दोनों हजरत उमर के पास पहुंचे और हजरत उमर को इन्होंने बात बताई, क्या अभी हुजूर के पास आ रहे हैं, उन्होंने फैसला किया, उन्होंने सवाल किया कि किसके हक में नतीजा हुआ, कहा किस यहूदी शख्स के बारे में आपने फैसला फरमाया कि जमीन इसकी। हजरत उमर घर में गए, घर से अपने सैफ लेकर आए, तलवार लेकर, और उसकी गर्दन उड़ा दी और कहने लगे, जब हुजूर ने फैसला किया, हुजूर से बढ़कर इस जमीन पर इंसाफ करने वाली शख्सियत और कौन हो सकती।
हजरत उमर ने यह बात बदलाई है इस वाक्य के जरिए और इस काम को करकर कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत के सिर्फ और सिर्फ इंसाफ पसंद मेहनत है, ये कभी किसी पर जुल्म नहीं कर सकते, यह हुकूक दिलाने वाली है, अपने हुकूक को माफ कर एक एक फर्द उम्मत के हुकूक को दिलाने वाली। 100% मेरा दिल बुजुर्ग और दोस्तों, जब आमाल के साथ जिंदगी गुजरेंगी, अल्लाह इस दुनिया के अंदर चैन और सुकून अमन शांति को उतारेंगे, अल्लाह दिलों में मोहब्बत को उतारेंगे। जब अल्लाह के हुकूक के ताल्लुक से दिलों के अंदर मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों अल्लाह के दीन की और आमाल की अहमियत कम हो जाती है, तो अल्लाह सुबहानहू व तआला उन लोगों के लिए नफरत के फैसले फरमाते हैं, उन लोगों के लिए नफरत के फैसले फरमाते हैं। हदीस में लिखा है कि एक शख्स है वो अल्लाह के हुकूक को छोड़ता है इस वजह से कि लोग नाराज होंगे, मुंतखब में रिवायत लिखी है, और वो लोगों को राजी करने के लिए लग जाता है। नतीजा ये होता है कि अल्लाह ताला उन लोगों के दिलों में इसके बारे में नफरत के ऐलान कर देते हैं जिनको राजी किया था इसने अल्लाह के हुक्मों को छोड़कर, और वो आदमी जो अल्लाह के हुक्मों को पूरा करने के लिए लोगों के चेहरों से निगाह हटाकर, लोगों की तर्ज जबानी से निगाह हटाकर सिर्फ अल्लाह को और अल्लाह वाले आमाल को जिंदा करने के लिए कोशिश करता है, नतीजा ये होता है कि अल्लाह ताला उसके लिए मोहब्बतों के फैसले उतारते हैं, अल्लाह ताला उसके लिए मोहब्बतों के फैसले उतारते हैं। और कैसे ऐलान होता है? आसमान से ऐलान होता है, फरिश्ते पूछते हैं कि फुला इब्ने फुला के बारे में अल्लाह ने क्या कहा, आसमान वाले कहते हैं फुला इब्ने फुला के बारे में अल्लाह ने ये हुक्म दिया कि अल्लाह उससे मोहब्बत करते, तुम भी मोहब्बत करो, ये ऐलान होता है मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों। और जिन लोगों को उसने नाराज किया था अल्लाह के हुकूक को पूरा करने के लिए, अल्लाह उनके दिलों को इसके ताल्लुक से मुतमईन कर दे, ये इस आमाल की मेहनत की बरकत है। और हम मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों इसको मामूली समझ रहे, इसलिए हमने शुरू में अर्ज किया घर की तालीम हमारी वो तालीम का रुख सही हो जाए, एक तो तालीम शुरू हो जाए और तालीम का रुख सही हो जाए। तालीम हम सिर्फ अब तक किताब पढ़ने को समझ रहे, तालीम पूरे 5 आमाल के साथ घर के अंदर हो, इसके कुछ और ही असरात, इसकी कुछ और ही बरकत है, हम बता भी नहीं सकते। जिन घरों के अंदर है अल्लाह ताला गैर महसूस तरीके से उन सारों को इस मेहनत पर मुश्तमे करते हैं। हमारे हजरत जी फरमाते हैं कि घर का जो फर्द मेहनत से कटा हुआ होगा बातिल उसी रास्ते से घर के अंदर आएंगे, घर का जो फर्द मेहनत से कटा हुआ होगा उसी रास्ते से बातिल घर के अंदर सिरायत करेगा। और हम समझते हैं कि घर के अंदर हमने और बीवी ने तालीम कर लिया होगा, बच्चे तालीम भी सुने तो चलता, नहीं चलेगा, इन्हीं रास्तों से शैतान आएगा। कुरान में हदीस से बात में लिखा है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि देखो इज्तिमाई जगह पर आम लोगों के साथ रहने पर मस्जिद पर और अल्लाह के रास्ते में अपने ठिकाने को बना, वरना शैतान तुम्हें उचक लेगा। जिस तरह भेड़िया हर ऐसी बकरी पर हमला करता है जो रेवड़ से अलग होती है, उसी तरह अगर तुम इन आमाल से दूर हुए तो तुम पर भी शैतान हमला कर दे। इसलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिदों वाला माहौल, घरों के अंदर तालीम वाला माहौल इसीलिए कायम फरमाया था कि इस उम्मत का हर एक फर्द, चाहे बच्चा हो, चाहे मस्तूरात हो, चाहे मर्द हो, किसी भी वक्त ये आमाले दावत से और इज्तिमाई माहौल से ना कटे। घरों के अंदर वो फिक्र बाजारों में, वो फिक्र मस्जिदों में, वो फिक्र ऐसी फिक्र कायम थी, ऐसी फिक्र कायम थी कि अगर गैर महसूस तरीके से इसके अलावा कोई ख्याल आ जाता तो अपने आप को मुनाफिक कह देते। अभी मस्जिद से हुजूर अलैहि सलाम के निकले, अभी दावत के तकाजे से फारिग हुए, घर पर पहुंचे, घर के अंदर गए, बीवी बच्चों के अंदर कैफियत बदल गई, तो अपने आप को मुखातब होकर कहने लगे कि हंसला तो मुनाफिक हो गया। ये कहते हुए बाहर आए, हजरत अबू बकर से मुलाकात हुई, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु भी ये बात बताने लगे कि हजरत ये हाल बना लिए। जब दोनों हुजूर के पास पहुंचे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कैफियत बताई, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे हंसला बात ये है कि गाय गाय ये कैफियत कभी कभी बनती है, लेकिन अगर ये कैफियत याद रखो, ये कैफियत तुम्हारी हमेशा के लिए बन जाए तो फरिश्ते तुम्हारे बिस्तरों पर आकर तुमसे मुसाफा करें। ये तो ख्याल आना ही मेरा जी बुजुर्ग और दोस्तों, लेकिन वो भी अपने लिए जुर्म समझते, ये कैसा ख्याल आ जाए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत मेरा जी बुजुर्ग और दोस्तों ये दुनिया आखिरत की चीजों की कामयाबी वाली मेहनत है, दुनिया के अंदर कामयाबी वाली मेहनत है, आखिरत के एतबार से भी कामयाबी वाली मेहनत है। इसलिए हजरत सहाबा कराम ने अपनी जानों और मालों के मसरफ ही इस रास्ते को बनाया।
इस रास्ते से हटी हुई कोई चीज नहीं करते थे, जो हुजूर ने बताया उस पर अपनी जान ही लगा देते, जो हुजूर ने बताया उन आमाल को जिंदा करने के लिए अपनी सारी सलाहियत लगा देते। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह तरीका है, इसी पर उन्होंने अपनी जिंदगी को सर्फ कर दिया। जबकि जाने अल्लाह ने उन्हें भी दी थी, माल अल्लाह ने उन्हें भी दिया था, अहलो आयाल अल्लाह ने उन्हें भी दिए थे, उनके भी तकाजे थे, लेकिन मेरे अजीज बुजुर्ग और दोस्तों उससे बड़ी एक जिम्मेदारी थी, वो अल्लाह और उसके रसूल के दीन की थी। जब वो काम करते थे अल्लाह उनके वक्तों में ऐसी बरकतें देते थे जिसकी वजह से हुकूकुल इबाद का दिन भी वो अच्छी तरह से अदा करने वाले थे। एक सहाबा के बारे में नहीं मिलता है कि हुकूक के ताल्लुक से ये कमजोर पड़ गए, हुकूक के ताल्लुक से इन्होंने क्या है ऐसे ही कब्र में चले गए, बल्कि ऐसा हुकूक के दीन को उम्मत को समझाकर तालीम दिए, ऐसे हुकूक के दीन को समझाकर उम्मत को तालीम दिए कि उनकी कारगुजारियों पर लोग इस्लाम में दाखिल हो गए, उनकी कारगुजारियों पर लोग इस्लाम में दाखिल हो गए, उनके अखलाक को देखकर लोग इस्लाम में दाखिल हो गए। एक पड़ोस मुल्क के आलिम दीन ने किताब लिखी है, उसके अंदर उन्होंने हजरत सहाबा कराम की सीरत का और उनके अखलाक का और उनके हुकूकुल इबाद के नक्शे को खींचा है। वो फरमाने लगे, हजरत सहाबा कराम जब चीन जैसे इलाकों में पहुंचे, पहुंचने के बाद में उन्होंने वहां की हर चीज को नोट किया कि हम यहाँ अल्लाह के दीन को किस तरह फैलाएं, तो उनके समझ में यह आया कि तिजारत का ऐसा तरीका है कि जिस तरीके से हम इनके अंदर घुसकर काम कर सकते हैं, इन्हें हम अल्लाह के दीन का तारुफ करा सकते हैं, इन्हें हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत को अमली तौर पर समझा सकते हैं। सहाबा मेहनत के मैदान में उतरे, काम करते रहे, लेकिन काम करते करते अल्लाह ने ऐसी मकबूलियत अता फरमाया, मेरा जी बुजुर्ग और दोस्तों पूरा मुल्क उनसे मुतासर हो चुका था, बादशाह ने यह ऐलान किया कि ये लोग हैं, इन लोगों को हमारे मुल्क से निकाला जाए, ये लोग इनके ही चर्चे कर रहे हैं, हमारी हुकूमत को खतरा। जब बादशाह के लोग इनको निकालने के लिए आए तो लिखा है उन्होंने अपनी किताब में, पूरा चीन शहर स्ट्राइक पर आ गया था, हम इन लोगों को जाने नहीं देंगे, अगर ये लोग चले गए तो हम भी इस मुल्क को छोड़कर चले जाएंगे। जब बादशाह ने इतना बड़ा हुजूम देखा और पूछने लगा कि ऐसी कौन सी बात है कि जिस बात की वजह से तुम इनके साथ जाना चाहते हो, वो कहने लगे इनके आने से पहले इंसाफ नाम की क्या चीज है हम नहीं जानते थे, इनके आने के बाद हमने समझा कि इंसाफ क्या चीज है। जो इंसाफ बतलाने वाला मजहब है, जो इंसाफ की तालीम देने वाला मजहब है, वो कितना जबरदस्त मजहब होगा, इसीलिए हम इस इंसाफ वाले मजहब को कबूल कर कर इस पर अपनी जान और माल को लगाने के लिए तैयार, सारे के सारे लोग इस्लाम में दाखिल हो। ऐसे मेरे अजीज बुजुर्ग और दोस्तों सहाबा ने मेहनत की थी लेकिन बने थे, बनने के जमाने के अंदर, बनने के वक्त के अंदर अगर आदमी कोशिश ना करे तो अधूरा रह जाता है, फिर कहीं भी काम करेगा उसका हर काम नुक्स वाला होगा, उसके हर कोशिश में नुक्स होगा, उसके हर इरादे में नुक्स होगा। इसलिए बनने की जगह हमारे लिए एक तो घर की तालीम है और दूसरा अल्लाह का रास्ता है, ये दोनों चीजें जरूरी है, अगर इन दोनों चीजों में ज़ौफ आ गया तो हम तरक्की नहीं कर सकते। हजरत मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, तालीम वाला अमल और खुरूज वाला अमल इनके ताल्लुक से कि ये इतने मजबूत हो, हमारे इतने मजबूत हो कि अगर इनमें से एक भी कमजोर हो गया तो हम हिदायत की तरफ तरक्की नहीं कर सकते। फिर हजरत मिसाल देकर बताते, ये देखो एक परिंदा है, फिजा में उड़ने के लिए उसको अपने दोनों पैरों की जरूरत होती है, पैर उसके पास अगर चेक कम हो कोई बात नहीं, लेकिन फिजा में उड़ने के लिए उसे दोनों परों की जरूरत है, अगर दोनों परों में से एक पर भी उसका कमजोर रह गया, उस पर के अंदर नुक्स आ गया, तो एक पर से वो फिजा के अंदर उड़ नहीं सकता। इसी तरह तालीम वाला घर की तालीम वाला अमल और अल्लाह के रास्ते का खुरूज अगर ये कमजोर रहा तो आदमी हिदायत की तरफ तरक्की नहीं कर सकता, ये हजरत फरमाया करते थे। इसने मेरा जी बुजुर्ग दोस्तों घरों के तालीम का हम मजबूत बनाए, घरों के तालीम को मजबूत बनाए, अगर घरों के अंदर हर घर के अंदर पांच आमाल के साथ तालीम जिंदा हो गई तो अल्लाह उस घर से ऐसे काम लेगा कि हम बता नहीं सकते। जिन घरों के अंदर पांच आमाल के साथ तालीम मजबूत हो गई अल्लाह उनसे बड़े काम ले रहे, काम को अल्लाह उनके घर वालों पर खोल रहे हैं। हजरत जी के पास हजरत मुफ्ती मुस्लिम साहब ने सुबह महाराष्ट्र के कारगुजारे पेश के हम जब साल में चल रहे थे, हजरत ये जमात है, हमने इस जमात को कोल्हापुर से वसूल कर लाया, पूरे दूसरे साल की नकद जमात तैयार है, और अजीब बात यह है कि इस जमात के अंदर तीन सगे भाई,
इस जमात के अंदर तीन सगे भाई है, चार महीने का मसला आ जाता है, दूसरे साल के लिए निकले और वो भी तीन सगे भाई एक घर के। हजरत ने कहा तो ताज्जुब की बात है, ये कैसे हुआ? तो उन्होंने बताया खाला साहब भाई है, मामू साहब भाई है और ये ऐसा भाई है, ये तीनों भाई है। उनसे हजरत ने पहला ये सवाल किया, अच्छा तुम ये तो बताओ कि तुम्हारे घर के अंदर पांच अमाल के साथ तालीम का क्या मामला है? वो तीनों कहने लगे कि हजरत हमारे इल्म में ऐसा कोई दिन नहीं है जिस दिन हमारे घर में तालीम ना हुई, जिस दिन हमारे घर में पांच अमाल के साथ तालीम ना हुई। हमारे घरों में तो पांच अमाल के साथ तालीम हमें याद नहीं कभी छुट्टी हो, इतना एहतमाम करते। हजरत कहने लगे बस उसी की बरकत है कि अल्लाह मुल्कों के तकाजे तुम्हारे घरों से पूरे करवा रहे। क्या कह रहे हजरत? और हम तालीम के अमल को मामूली समझते, माना जोड़ वाले तरकीब दे देकर थक जा रहे हैं। बयान हमारे चांदारा मरकज में वही माना जोड़ के अंदर घरों की तालीम के एवरेज हम उसी तरह है बल्कि उससे नीचे आता जा रहा है। ये बहुत मेरा अजीज बुजुर्ग तो ज़ौफ की बात है, बहुत कमजोरी की बात है। अभी हम इसको जरूरी नहीं समझ रहे, नतीजा ये होगा अगर हमने इसको जरूरी नहीं समझा, अगर हमने इसको जरूरी नहीं समझा तो हमारी जात को ये फोड़ा ये कुंसी की शक्ल में जो हम समझ रहे हैं इसको कि हल्का सा है अच्छा हो जाएगा, दवा नहीं मिली। जिस तरह आदमी को कुंसी आ जाती, लोग कहते भाई दवा ले लो, वो कहता है कि अच्छा हो जाएगा, ये दो दिन में चला जाएगा, तीन दिन में चले जाएगा, लेकिन वो ऐसा कीड़ा है अगर तुमने उसका इलाज नहीं किया तो तुम्हारे हाथ काटने तक बात आ सकती। नतीजा ये होगा कि आदमी का ईमान का मसला आ जाएगा। हम क्या कह रहे हैं? आदमी के ईमान का मसला आ जाएगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आदमी जिंदगी भर मेहनत करेगा लेकिन एक वक्त वो आएगा कि मौत के वक्त ये ईमान को अपने साथ नहीं ले जा सकते। हुजूर ने फिर ये भी फरमाया शरा के अंदर ये वो लोग होंगे जो अल्लाह के दीन को और अल्लाह के दीन की मेहनत को और उसके अमाल को कमजोर समझने वाले थे। हजरत साहबा कराम एक एक अमल को एक एक चीज को ऐसा महफूज करते थे और उसके ऊपर यकीन था कि यही चीज हमें कामयाबी दिलाने वाली। हाँ मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों, इसलिए हमें भी इन अमाल को अहमियत देनी है, हमें भी इन अमाल को अहमियत देनी है। हाँ इन अमाल को मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों वजन हमें पता नहीं, हमारे बड़े बदला रहे कि कितने वजनदार चीजें हैं, कि इससे बड़े घर के अंदर वजनदार चीज कोई नहीं। बल्कि कहा जाता है हजरत फरमाते जिस तरह मर्दों को मस्जिद की मेहनत करने पर मस्जिद को आबाद करने पर सवाब है, घर के अंदर पांच अमाल के साथ तालीम करने पर भी अल्लाह ताला मस्तूरात को सवाब दे। मस्तूरात के लिए घर के वो अमाल है, मर्दों के लिए मस्जिद के ही अमाल जिसको अमाल दावत कहते हैं। इसलिए मेरा अजीज बुजुर्ग दोस्तों घरों के तालीम का मजबूती से रिवाज बनाए, मजबूती से उसको करने वाले बने। हाँ सबसे पहला तो ये है कि घर की तालीम के अंदर हम तस्हीह कुरान का हलका लगाएं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में तस्हीह कुरान का ऐसा हलका था हमको यकीन हुआ था कि यही आयत करीमा है जिस आयत करीमा की बरकत से अल्लाह ताला आसमान से ऐसा नूर उतारेंगे, ऐसी सकीना उतारेंगे कि हमारा दिल इस पर मुतमईन हो जाएगा, हमारे हर मसाइल हल हो जाएंगे। इस यकीन से तालीम के हलके में बैठते थे, इस आयत पर अमल करने पर अल्लाह हमसे राजी हो जाएंगे। मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों एक सहाबी के बारे में लिखा है हदीस के अंदर कि वो कुरान का हलका लगाकर पढ़ रहे थे, उनकी घोड़ी उछलने लगी, वो पढ़ना रोक देते, कुछ देर बाद फिर पढ़ना शुरू करते, जब घोड़ी सीधी हो जाती वो घोड़ी उसी तरह उछलने लगी। कई मरतबा हुआ तो उन्हें ये डर हुआ कि उनका बच्चा भी करीब में था, उन्होंने उसको उठा लिया और जब वो उठाकर आ रहे थे तो उन्होंने देखा उनके घर से आसमान तक एक ऐसी रोशनी फिजा के अंदर है कि पूरे मदीना के अंदर किसी के घर पर वो रोशनी नहीं। वो बड़े मुतासिर हुए इस बात से, सुबह में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर सारी रात की कारगुजारी सुनाने लगे। या रसूल अल्लाह जब मैं हलका लगाया हुआ था और मैं ये काम कर रहा था उस वक्त के अंदर मैंने देखा कि मेरे घर से आसमान तक एक ऐसी रोशनी कि पूरे मदीना के अंदर किसी के घर पर वो रोशनी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाने लगे कि तुम पढ़ते रहते, तुमने क्यों पढ़ना रोका? कहा या रसूलल्लाह मैं पढ़ ही रहा था पर मुझे ये खतरा हुआ कि मेरी घोड़ी मेरे बच्चे यहया को नुकसान न पहुंचा दे, इसलिए मैंने पढ़ना छोड़ दिया। हुजूर फरमाने लगे अगर इसी हलके को तुम सुबह तक कायम रखते, सुबह तक इस हलके को जारी रखते तो सुबह सादिक तक सारे मदीना के हर एक फर्द अपनी आंखों से आसमान से आए फरिश्तों को देख लेता। ये वो अमल है मेरे बुजुर्ग और जानदार अमल, जिन अमल के करने पर फरिश्ते आसमान से उन घरों की तरफ आते हैं रहमतों को बरकतों को लेकर, हम इनको मामूली समझ रहे, हम इसको हल्के में ले रहे,
हजरत फरमाते इस काम की सादगी ने इसकी हिफाजत पर पर्दा डाला। दिखने में सादा है लेकिन वजनी एतबार से ऐसे मजबूत आमाल है, ऐसे मजबूत आमाल वाला रास्ता है कि आसमान और जमीन मिलकर इसका मुकाबला नहीं कर सकते। आसमान और जमीन की एक एक चीजें मिलकर मुकाबला नहीं कर सकते। सारी साइंस एक तरफ जमा हो जाए और हुजूर की एक सुन्नत का मुकाबला करे कभी कयामत तक नहीं कर सकते। सारी साइंस मिलकर उनके अंदर वो ताकतें नहीं है, उनके अंदर वो सलाहियतें नहीं है जो सलाहियत और जो मजबूती हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके। अल्लाह ने आपको ऐसी सवारी ऐसा बुरा अता फरमाया था कि पूरी दुनिया और पूरे साइंस वाले मिलकर अगर उस बुरा का मुकाबला करना चाहे तो कयामत तक नहीं कर सकते। एक ही रात में अल्लाह ने हजारों किलोमीटर नहीं लाखों किलोमीटर की आपको सैर करा, सातों आसमान सा और अल्लाह ताला के अर्श तक पहुंचने का अल्लाह ने उस कुरान के जरिए आपको पहुंचा, ऐसी सवारी अता फरमाई थी। तो जो तरीका हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम लेकर आए इससे बड़ा तरीका मेरे अजीज बुजुर्ग दोस्तों कोई हो नहीं सकता। ये तो पहले तालीम वाला अमल हो, पहले तस्वीर कुरान का हल्का हुआ, उसके बाद तालीम वाला अमल है कि तालीम के हल्के के अंदर हाँ हर बाप में से थोड़ा थोड़ा पड़े। इस बात को यकीन करते हुए कि अल्लाह ताला ने जो फरमाया उसके रसूल ने फरमाया मेरी मेरे घर वालों की और पूरे आलम में बसने वालों की कामयाबी इसी में। हर बात को अमल की नीयत से सुनना, हर बात को दिल के कानों से सुनना, तब जाकर अल्लाह ताला उसके ऊपर क्या मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों अमल करने की तौफीक देंगे। वरना बोझ समझ कर करेंगे तो मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों अमल की तौफीक अल्लाह ताला छीन लेंगे। जिन मुनाफिकों ने कुरान की उतरती हुई आयत को बोझ समझा था अल्लाह ने उन्हें जहन्नम रसीद कर दिया, बल्कि उनकी सोच को कयामत तक सोचने वालों के बारे में कानून बना दिया। इन्नल मुनाफिकीन फी दर्किल असफल मिनन्नार, मुनाफिकीन की सोच को कायम करने वाले लोग वो भी जहन्नम की सबसे नीचे तह में जलने वाले लोग। और जो हजरत सहाबा कराम की जरा तदब्बुर करेगा सोचेगा अल्लाह उसका यकीन मजबूत बनाएगा, अल्लाह उसको सोचने की सलाहियत मजबूत बनाकर अल्लाह उनसे काम लेंगे और अपना यकीन अपना ताल्लुक अता फरमाएंगे। इसीलिए हम हर हदीस को हर पढ़ी जाने वाली चीज को यकीन की नीयत से अमल की नीयत से सुने तो अल्लाह ताला यकीन को मजबूत फरमाएंगे। उसके बाद तीसरे नंबर छह सिफत का मुजाकरा है। छह सिफत के मुजाकरे को हम इतना बोले इतना बोले इतना बोले कि अल्लाह की एक एक सिफत हमारे मुशाहदे में उतर जाए, अल्लाह की एक एक चीजें हमारे मुशाहदे में उतर जाए। हजरत सहाबा कराम ने छह सिफत को इतना बोला था, इतना उनके मुजाकरे के अंदर छह सिफत थी, यानी अल्लाह की सिफातों को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफातों को इतना समझा था कि अल्लाह ने मुशाहदे में उनकी वो चीज उतार दी। एक सहाबी रसूल हारिस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला मस्जिद में लेटे हुए थे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर उनको अपने पैर से उठाकर पूछने लगे, ए हारिस कैफ असबहता या हारिस इब्न मालिक, ए हारिस किस हाल में तुमने सुबह की। कहने लगे मोमिनुन या रसूल अल्लाह ईमान की हालत में सुबह की और किस हालत में सुबह करूंगा, ईमान वाला हूं मैं पक्का। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि हर चीज की कोई ना कोई हकीकत होती है, तुम बताओ तुम जो कह रहे हो कि ईमान वाला हो ईमान की हालत में सुबह की इसकी क्या हकीकत। वो कहने लगे या रसूल अल्लाह आज़ाद नफ्सी फिद दुनिया, कि दुनिया की मोहब्बत को मैंने अपने सीने से निकाल फेंका है, दुनिया के नक्शे मेरे सामने हैच है, एक अल्लाह की कुदरत हमेशा मेरी निगाह के सामने रहती है कि इस कायनात के सर्रे सर्रे पर एक अल्लाह की हुकूमत है, हमेशा इस बात का इंतजार रहता है। फिर कहने लगे वकानी अंदर इला अर्श रब्बी हीन युजाऊ बी, कि जिस दिन अल्लाह का अर्श लाया जाएगा या रसूल अल्लाह वो मंजर मेरी आंखों के सामने होगा। वकानी अंजुर रुवा वालिन्नार, और या रसूल अल्लाह जिस दिन जन्नत वाले एक दूसरे से मुलाकात करेंगे वो मंजर हमेशा आंखों के सामने मुशाहदे में होता है, और जिस दिन अल्लाह के दीन का मजाक उड़ाने वालों पर अल्लाह के दीन की मेहनत को छोड़कर जिंदगी गुजारने वालों पर अल्लाह जहन्नम के अंदर अजाब देंगे वो अजाब का मंजर उनकी आवाजें उनकी चीखों पुकार मेरे कानों में गूंजते रहे। ये कैफियत मेरा दोस्तों सहाबा की बनी थी ये सिफात के मुजाकरे के जरिए, हम समझ रहे जरूरी नहीं है हर एक को बोलना है, करने वाले अल्लाह है खिलाने वाले अल्लाह है, जब तक अल्लाह को नहीं बोलेंगे अल्लाह की कुदरत मेरा बुजुर्ग दोस्तों समझ में नहीं आएगी। सहाबा कराम हर हाल में अल्लाह को बोलते थे, चाहे हालात कैसे भी हो, दिख रहा है कि नाकाम हो रहे हैं, दिख रहा है कि काम नहीं बन रहा, लेकिन अल्लाह ही को बड़ा बनाते थे।
नतीजा ये होता था कि अल्लाह ऐसे उनके अंदर उन्होंने अल्लाह को समझा था कि फिर अल्लाह ताला ने उनके हर काम को उनके लिए आसान बना दिया। इसलिए मेरा दिल बुजुर्गों दोस्तों, छह सिफतों का मुजाकरा भी घरों के अंदर करना जरूरी है। घर के अंदर हर कोई छह सिफत के मुजाकरा करे, बल्कि मंगले वाली मस्जिद से बात बदलाई जाती है। अगर घर के अंदर दादी अम्मा है, नानी अम्मा है, उनसे भी मुजाकरों को करवाओ ताकि उनका भी यकीन मजबूत बने। बल्कि इतना छह सिफत को बुलवाओ कि जब घर की मस्तूरात अपने छोटे बच्चों को लिबास पहनाने लगे और शरीयत के अलावा कोई और लिबास पहना रही हो तो उसके दिल में खौफ पैदा हो कि या अल्लाह मैं अपने बच्चे को यहूदी का लिबास पहना रही हूँ, या अल्लाह मैं अपने बच्चे को बचपन से कहाँ ढकेल रही हो। लेकिन ये तरीका घरों के अंदर से खत्म हुआ, तरबियत का ये तरीका घरों से निकल गया, जिसकी वजह से मेरे अजीज बुजुर्ग और दोस्तों वही माए है, वही तरीका है, लेकिन उस रास्ते से आने वाले बच्चों को असली तालीम पर और असली तरीकों पर परवान चढ़ाने पर ही अपने लिए दुनिया आखिरत की कामयाबी है। मेहनत बदली, तरीका बदला, घरों से वो चीजें खत्म हो गई तो वादी ने इस रास्ते पर हमला किया। आज लोग इस बात पर कोशिश नहीं कर रहे कि हमारा बच्चा दीनी तालीम सीखे, बल्कि वो लोग शराइत लगाए हुए, वो लोग एक दूसरे पर आगे बढ़ रहे कि अजी तुम्हारा बच्चा है ये डिग्री ले तो हमारा बच्चा ये डिग्री ले, फखर कर रहे असली तालीम पर। हजरत मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, दुनियावी तालीम पर फख्र करना ये कुफ्र वाला रास्ता है। पुराने गरीब क्या है छोटी जो पारे में सहन में नहीं है, जिसमें अल्लाह ने कहा है कि अल्लाह के दीन का मजाक उड़ाने वाले ये तो सिर्फ काफी नहीं कर सकते, ईमान वाला नहीं कर सकते। हाँ, इसीलिए फुनून की जगह फुनून से ज्यादा आसमत दिल में इलाही के सीने में, आप फुनून से ज्यादा हमारे बच्चे आखिरत वाले मेहनत के ऊपर तरक्की करे ये हमारी कोशिश हो। लेकिन घर के अंदर तालीम का अमल हम बता रहे इसको हमने छोड़ा है, जिसकी वजह से शैतान ने इस चीज पर से हमारी निगाह हटाई, बल्कि असली तालीम पर निगाह जमी हुई। असली तालीम में अगर ये नहीं होगा तो फ्यूचर में हमारी नस्लों का क्या होगा, असली तालीम नहीं होगी तो फ्यूचर में हमारे बच्चे क्या करेंगे। ये सहन से ही चीज खत्म हो गई, करने वाले अल्लाह हम थोड़ी, हम कौन सी डिग्री लेकर आए थे, लेकिन अल्लाह चला रहे हमारे बच्चों को भी अल्लाह चलाएंगे। ये फिजा कायम होंगी जब घरों के अंदर पांच आलिम के साथ तालीम होगी, पांच अमल के साथ तालीम नहीं होगी तो जैसा चल रहा है वैसा चलता रहेगा। नतीजा ये होगा कि फिर अल्लाह ही रखे, नतीजा ये होगा कि जिस दिन अल्लाह से मुलाकात होगी, अल्लाह के रसूल का सामना होगा, अल्लाह के रसूल हमसे पूछेंगे बताओ मेरी मेहनत के तुम्हारी निगाह में क्या कदर थी, जब अल्लाह ही जवाब देने पर कुदरत रखने वाले होंगे, उसी दिन होगा मेरा सिर बुजुर्ग बड़ा मसला। इसलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने ऐसी मेहनत की थी, ऐसे घरों के अंदर तालीम की रिवाज और तालीम का असर छोड़ा था कि कभी उनके घर से अल्लाह के दीन का तकाजा पूरा ना हो, ऐसा कभी नहीं होता। हमने बताया भी उस बच्चे के बारे में, ऐसे बेशुमार वाक्य हुए। हजरत खंसा रजी अल्लाह तआला ना ने लाकर अपने चारों बच्चों से कहा था कि चाहो तुम अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाओ। ये एक ही दिन का असर नहीं था, रोजाना घर की तालीम का असर था कि उन बच्चों के लिए जाना आसान हुआ, उन बच्चों के लिए अपनी जानों को कुर्बान करना आसान हुआ, उस माँ के लिए फख्र से कलमे कहने आसान हो गए कि अल्लाह रोज़े कयामत में आप पूछेंगे कि कहाँ है खलसा जो चार शहीदों की माँ है, तो मैं फख्र से अपने सीने को, मैं फख्र से अपने चेहरे को तेरे सामने उठाऊं। ये मेरा अजीज बुजुर्ग दोस्तों, रोजाना घरों की तालीम से माहौल बना है। रोजाना अगर घरों के अंदर तालीम होते रहेंगी तो अल्लाह ताला बड़े काम लेंगे, अल्लाह बड़ी कदर करने वाले। इसलिए घरों के अंदर हम रोजाना इन चीजों को करने वाले बने। फिर चौथे नंबर पर क्या है, तश्कील है अल्लाह के रास्ते में निकलने की। अल्लाह के रास्ते में निकलने के साथ में घर के अंदर आमाल जिंदा हो इसकी कोशिश हो, मस्जिद हमारी 100% आबाद हो इसकी कोशिश हो। एक घर के अंदर अगर 8 फर्द है, 8 फर्द के अंदर से 4 बालिग 4 मर्द है और 4 मस्तूरात है, अब कोशिश ये हो कि उस घर के 4 अफराद जो मर्द है वो मस्जिद को आबाद करने में बारी बारी बदल कर किस तरह वो देने वाले बने। घर की जो मस्तूरात है ये 100% घर के अंदर जब तक वक्त है 24 घंटे का, ये निजाम दावत का, ये निजाम जिक्र का, ये तिलावत का किस तरह गुजरने वाले बने। हजरत मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, हमारा जी चाहता है कि हर ईमान वाले का घर मदरसा बन जाए, हमारा जी चाहता है हर ईमान वाले का घर मदरसा बन जाए और उस घर की उस्ताद उस घर की खातून हो जाए। कैसे हम अमल कायम करना चाहते हैं अमल के जरिए, लेकिन बुनियादी चीजें मेरा जी बुजुर्ग 5 अमल के साथ तालीम,
पांच अमल के साथ तालीम हो तब जाकर ये चीज मेरा दिल बुजुर्ग और दोस्तों कायम होगी। मस्तूरात के अंदर दीन के एतबार से उनकी सतह बुलंद होगी, दीन के एतबार से तकाजों के एतबार से मर्दों के लिए मोमिन और मददगार बनेगी, बच्चों की तरबियत सही तरीके से करेगी, बच्चों को ऐसी तरबियत देंगी, बच्चों की ऐसी जहन साजी करेंगी जैसी जहन साजी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में उस जमाने के भाव ने की। इसलिए मेरा दिल बुजुर्ग और दोस्तों हम इसको जरूरी समझे। ये पांच अमल के साथ तालीम ये कोई मुश्किल नहीं है, अगर करना चाहे तो बहुत आसान है, और जहाँ एक मरतबा इसके ऊपर कोशिश की गई अल्लाह ताला इसके लिए रास्ते आसान बना देते। हजरत साहबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन के जमाने के अंदर घरों की तालीम मेरा जिन बुजुर्ग और दोस्तों इस सतह की थी और उन्होंने इनको इतना जरूरी समझा था जिसकी वजह से बड़े बड़े मामले में औरतों की राय देने ने बड़े बड़े काम आसान बना दिए। मैं इसी बात नहीं कह रहा हूँ, बड़ी गौर से इस बात को मैंने पढ़ा तब जाकर ये कह रहा हूँ कि ऐसे तालीम का रिवाज था, ऐसी तरबियत का घरों के अंदर रिवाज था कि औरतों के अंदर दीन एतबार से अल्लाह ने ऐसी इस्तेदाद अता फरमाई, अल्लाह ने उन्हें ऐसी इस्तेदाद दी कि बड़े बड़े काम जो हल नहीं हो रहे थे औरतों की राय पर अल्लाह ताला ने हल कर दिखला। एक तो वाकया है सुलह हुदैबिया का, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान है, आप कह रहे हैं उम्मे सलमा से कि मेरी वो मेरी बात मानने के लिए तैयार नहीं। उम्मे सलमा कहने लगी या रसूलल्लाह आप ऐसा क्यों ना कर लेते कि आप पहले खुद अपना हलक कर ले, अपने जानवर को सवा कर ले, लोग तो आपकी इत्तेबा करने ही वाले, आप पहले लोग आपकी इत्तेबा करेंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही दोनों काम किए और बाहर आ गए, सहाबा उस गमतर में डूबे थे लेकिन हुज़ूर को देखकर उन्होंने अपने हलक भी किए, उन्होंने अपने जानवर की कुर्बानी भी दी, सारे सहाबा जितने शरीक आए थे आपको देखकर आप इत्तेबा करने लगे। अगर हजरत उम्मे सलमा ना होती, उम्मे सलमा ना होती तो न जाने क्या होता। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जैसी खातून बड़े बड़े सहाबा बड़े बड़े मसले में उनकी तरफ रुजू करते थे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के जमाने में एक मसला उठा, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला जैसे शख्स के पास भी उसका इल्म नहीं था, हजरत अली रजी अल्लाह तआला जैसे इल्म का जिसको दरवाजा कहा गया उसके पास भी इस मसले का हल नहीं था। उन्होंने अपने बेटे हजरत हफ्सा के पास भेजा, उनके पास मसला इसका हल नहीं था। हजरत आयशा के पास जब भेजा गया, हजरत आयशा ने सुनते ही कहा कि मामला मेरे और हुजूर के दरमियान में हुआ था, इस मसले का यह हल है। बड़े बड़े मसले हल होते। आज हम जब पढ़ा रहे थे कुदूरी, ये बात एक शरह की शरह से इल्म में आई कि हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला मीरास के फन की भी बड़ी माहिर है। मीरास का फन बड़ा मुश्किल समझा जाता है हासिल करने का, लेकिन हजरत आयशा उस मसले में भी इमाम समझी जाती थी। बड़े बड़े किबार सहाबा मीरास के मसले हल करने के लिए हजरत आयशा के पास पहुंच जाते। ये घरों की तालीम थी मेरा दिल बुजुर्ग और दोस्तों, जिसने ऐसी सलाहियत ऐसी इस्तेदाद पैदा की थी कि औरतों को एक माहौल के अंदर डाल दिया। हजरत उम्मे सुलेम रजी अल्लाह तआला के शोहर जब जंग से अल्लाह के रास्ते से लौटकर अपने घर पर आए तो उनके बच्चे का इंतकाल हुआ था, उम्मे सुलेम ने फौरन नहीं बताया। औरतों के अंदर एक ढंग आएगा, एक तरीका आएगा, एक लाइन का उनके अंदर एक इस्तेदाद पैदा होंगी, लेकिन अगर माहौल हो तो, अगर माहौल ना हो तो फिर मर्द शिकायत कर देगा औरतें हमारी इताअत नहीं करती, औरतें हमारी बात नहीं मानती। लेकिन हमने तालीम का अमल उसके लिए जरूरी समझा ही नहीं, तालीम का अमल हमने घर में समझा नहीं, जिसकी वजह से बातिल की तो मेहनत ही यही है कि मर्दों को झुका और औरतों को बड़ा करे ताकि औरतों के लाइन से वो अपनी सारी चीजों को मनवा ले। बातिल का इस जमाने के एतबार से ये कोशिश है और ये हरबा है, लेकिन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम जहाँ आम होंगी वह हर एक को उसका हक बराबर मिलेगा, वह हर एक को अपना मकाम समझ में आएगा। हजरत उम्मे सुलेम रजी अल्लाह तआला ने अपने शोहर को फौरन अपने बच्चे के मरने की खबर नहीं दी, उनको बुलाकर उनका इकराम किया, उन्हें अच्छा खाना खिलाया, फिर उसके बाद में हर तरीके से उनको खुश करने की कोशिश की, और जब वो अपनी पूरी जरूरत से फारिग हुए उसके बाद में अपने शोहर को बताने लगे। जब वो बच्चे के बारे में पूछने लगे, देखो जो चीज अल्लाह ताला ने दी थी वो चीज अल्लाह ही लेना जानते, अल्लाह ने वो चीज ले ली, कितने सलीके से कितने तरीके से बतलाई, वरना इस जमाने के अंदर आमाल जुड़ गए जिसकी वजह से मर्द ने घर में कदम रखा नहीं कि औरतें उसके ऊपर हावी हो जाती, औरतें फौरन दिन भर के मसाइल उसके सामने रखते हैं, वो कहता है बाहर भी परेशान अंदर भी परेशान, सुकून चाहे तो सुकून कब्र में नजर आता है उसको, वहां जाएगा वहां भी सुकून नहीं मिलेगा, इसलिए जिंदगी हमारे दावत के बगैर गुजर रहा है, जिंदगी हमारे दावत के बगैर गुजर रहा है। मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों आज की बात का खुलासा यही है कि पांच आलिम के साथ पांच
आमाल के साथ तालीम, ये हम में से हर एक फर्द अपने घर के अंदर जरूरी समझे। हमारे हजरत फरमाते चाहे जितना बड़ा साथी हो, जितना बड़ा जिम्मेदार हो, उसका काम अगर घर के तालीम में वो अपने आप को इस वजह से शिद्दत नहीं कर रहे सोच के साथ में कि मेरे लिए भी दुनिया आखिरत की कामयाबी इसी तालीम वाले अमल में है, तो अल्लाह उसे अगला काम नहीं देगा। इसलिए मेरा अजीज दोस्तों, सहाबा तैयार हुए, सहाबा की औलाद तैयार हुई है, जिन्होंने बड़ा बड़ा काम किया है उनको तरबियत उनकी घरों से मिली। बल्कि कहा जाता है कि हदीस में कि माँ की गोद ही बच्चे के लिए सबसे पहले तरबियत का है। इसीलिए आज ये तरबियत का वीरान पड़ी है, आज इन तरबियत गाहों पर बातिल ने हमला किया है, इन तरबियत गाहों को बातिल ने अपने स्कीमों के जरिए उजाड़ दिया है। इसीलिए इस तालीम के हलकों को इतना वसी करे कि हमारे ईमान वालों के हर घर के अंदर ये तालीम का रिवाज आम हो जाए, ऐसा आम हो जाए। मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों, सीरत में लिखा है उस जमाने में उन्होंने घरों के अंदर तालीम का माहौल इतना आम बनाया था कि उस तालीम के माहौल की वजह से गैर भी उनसे मुतासिर हो जाते थे, गैर भी उस आवाज सुनकर अपने आप को काबू में नहीं ला सकते थे। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु हैदर सहाबा में लिखा है कि मक्का वालों ने निकाल दिया, जब वो जा रहे थे इब्ने दुगना नामी शख्स से उनसे मुलाकात हुई, वो कहने लगा अबू बकर क्या बात है, खैरियत तो है, सामान लेकर निकले हो। कहने लगे कि तुम मुझे अपने कौम रहने नहीं दे रहे। वो कहने लगे इब्ने दुगना खुद काफिर है, कहने लगे तुम इतने अच्छे आदमी हो, तुम्हारे अंदर ये वसूफ है कि तुम इंसाफ करते हो, तुम लोगों के मालों का ख्याल रखते हो, तुम्हारी वजह से लोगों को बड़ा फायदा होता है, और तुम जैसे शख्स को ना निकाला जा सकता है ना तुम निकल सकते हो, चलो मैं तुम्हारे साथ में हूँ। मक्का वालों ने तो इनकार कर दिया, इन्होंने कहा मैं अपनी पनाह देता हूँ अबू बकर को, क्या अबू बकर मेरी पनाह में। जब उन्होंने पनाह दी इब्ने दुगना ने, अबू बकर अपने घर पर रहने लगे। लेकिन अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु अपने घर पर रहते हुए अपने सहन में उन्होंने एक इबादत करने की जगह बनाई थी, तालीम का हल्का कायम करने की एक जगह बनाई थी, वहां कर नमाज पढ़ते, तालीम का हल्का लगाते, अपने बच्चों को तरबियत करते, घर के अंदर कुरान पढ़ने का रिवाज आम फरमाया था। जब हजरत अबू बकर तालीम करते, लिखा है हदीस की किताब में हयात सहाबा में, जब हजरत अबू बकर तालीम करते तो तालीम करते हुए अल्लाह रसूल के वादों को सुनकर उनकी आंखों के अंदर तब आंसू आ जाते थे, तो रोक नहीं सकते थे और उसको तेजी के अंदर तेजी से करने वाले बन जाते। तो कुरैश की कुफारों की खवातीन और बच्चे हजरत अबू बकर के घर से उनकी दीवार से चिमट जाते उस आवाज को सुनने के लिए, कि सुकून मिल रहा है इस आवाज को सुनकर। इब्ने दुगना को लोगों ने बुलाया और कहा देखो तुमने जिस शख्स को अमान दिया था उस शख्स ने तालीम का अमल अपने घर के हुदूद में चालू किया, उसको कहो बंद करो, वरना करीब हमारे औरतें और बच्चे उसकी मदद पर चले जाएंगे, हमारे औरतें और बच्चे उसके मजहब पर चले जाएंगे। तो मेरा अजीज बुजुर्ग और दोस्तों, तालीम के हल्कों का असर गैरों तक होता है तो ईमान वाले क्यों नहीं बदलेंगे। इसीलिए घरों के अंदर तालीम के हल्कों को कायम करना ही हमारा काम है, हर घर के अंदर, हर ईमान वाले के घर के अंदर अल्लाह का कलाम पढ़ा जाए, अल्लाह के कलाम को समझकर उस पर अमल किया जाए, अल्लाह के कलाम के तस्किरे हो, अल्लाह के कलाम को फैलाने के लिए, समझाने के लिए अल्लाह के रास्ते में निकलना हो, इसी के लिए 5वें नंबर की चीज होती है मशवरा होता है। क्या बताओ भाई, हमने जो समझा, हमने जो सीखा, हमने सोचा है, अब इसको आलम के अंदर फैलाना ही हमारा काम है। चाहे मर्द हो, मसूरात हो, बच्चा हो, सबके लिए दीन यकसा है। अहकाम के एतबार से एक तमीज की गई है, लेकिन वाली होने के बाद हर एक पर वो जिम्मेदारी डाली है। मर्द मसूरात ये दोनों का काम करने का है। हमारे हजरत फरमाते ये ख्याल इंतहाई गलत है कि दीन की और दावत की जो सतह मर्दों के औरतों की नहीं है, सीरत में कहीं नहीं मिलता। बल्कि मर्द जितना दावत के एतबार से जिम्मेदार है, मस्तूरात भी उतनी ही जिम्मेदार है। जो सवाल मर्दों से पूछेंगे वही सवाल कब्र में रखते हुए मस्तूरात से पूछेंगे। इसीलिए मेरा ये बात भी कही जाती है और बिल्कुल हक है, सच है कि एक मर्द जब जन्नत में जाएगा तो चार खवातीन उसको पकड़ कर खींचेंगी, चार खवातीन उसको पकड़ कर, चारों बीवी तो नहीं होंगी, एक माँ की शक्ल में, एक बहन की शक्ल में, एक बेटी की शक्ल में और बीवी की शक्ल में, मसला बड़ा टेढ़ा है। इसलिए मेरा दिल बुजुर्ग दोस्तों, कल ही की बात थी, हम तो लोजो के अंदर थे, हमारे जिले के दूसरे साल के जवान थे पूना की, तो उनकी नुसरत के लिए गए थे, तो एक बुजुर्ग थे वो आकर बैठ गए हमारे पास। मैं मुझसे पूछने लगे कि आप कहाँ से हो, क्या मैंने बताया मैं पूना का हूँ, हमारी जमात जा रही है, आप उसके लिए आया हो, तो मुझे कहने लगे कि पूना वालों से मुझे बड़ी मोहब्बत है। मैंने कहा वो तो होंगे, फिर हजरत मौलाना साहब रहमतुल्लाह अलैह का तस्करा करने में इबरत की बात, इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूँ।
तो वो कहने लगे कि एक मर्द मुझे बड़ी मोहब्बत है। उन्होंने अपने वाले साहब का नाम बताया, अब्दुल कादिर भाई भीड़ वाले, ये मुंबई की एक जगह है, बांद्रा के अंदर 50 सालों से है, वो भीड़ के अंदर एक बड़ा मदरसा कायम फरमाया उनके वाले साहब ने दारुल उलूम के नाम से, वो उसी के बानी है, बड़ा कदीम मदरसा है। और हजरत मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह के साथ सफर में चलने वाले साथियों में से उनके बेटे थे, वो भी बुजुर्ग थे। वो मुझे बताने लगे कि मुझे हजरत से बड़ी मोहब्बत थी, जब भी आते मुझे बुलाते, एक गद्दे में हजरत के साथ में चलता था, की खिदमत करता। एक दिन ऐसा हुआ कि हजरत मेरे ख्वाब के अंदर आए, मैंने देखा कि हजरत खड़े थे लेकिन हजरत बैठ गए, और मेरे पास अपने हाथ के सहारे से आते, मेरे पास अपने हाथ के सहारे से आ रहे। और मैंने जब हजरत से पूछा कि हजरत आप चल नहीं रहे, आप हाथ के सहारे से आ रहे, तो हजरत ने मेरे दिल पर जब निगाह डाली और मुझे जो गुस्से से हजरत ने देखा, तो फौरन मेरे दिल के अंदर ये बात आई कि दाई अगर मस्तूरात के बगैर काम में लगा हुआ है तो उसका भी आधा धड़ी काम करेगा, आधा धड़ काम नहीं करेगा। ये बात उन्होंने बताई इकबाल भाई दुर्रा ने, हमारे साथी बड़े जिम्मेदारों में वो मैं बात ही कर रहे थे, उन्होंने भी इस बात को सुना। वो कहने लगे कि बहुत बड़ी बात इन्होंने कही, आज हम कमजोर समझ रहे कि भाई हम कर रहे काफी घर के मसूरत काम ना करे, लेकिन आखिरत के एतबार से बड़ी पकड़ का जरिया है, आखिरत के एतबार से बड़ी पकड़ का जरिया है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ऐसा मेरा दिल गुजर कर उसको मर्दों और औरतों के लिए मेहनत यकसा थी कि अगर मर्द नहीं है तो मसूरत भी काम करने वाले, मसूरत दावत के तकाजों को पूरा करने वाली थी। इसलिए एक जमात की कारगुजारी भी आई, तो आज जब मेहनतें हुई तो मेहनतों का यह असर हुआ कि फिर से वो माहौल देखने को मिला कि जमात को दावत देने के लिए एक बच्चा पहुंचा। जब वो बच्चा पहुंचा तो जमात वालों ने कहा कि बेटे तुम आए हो, तुम्हारे अबू नहीं आए। वो कहने लगे मेरे अबू तो अल्लाह के रास्ते में 4 महीने चल रहे, कहा फिर तुम कैसे आए, हमारे अम्मा ने भेजा है मुझे, कहा कि रहने दो के कोई मसला नहीं, अगर नहीं हम अपने हाथों से पका लेंगे। तो वो बच्चा कहने लगा कि देखो मेरे अब्बा जमात में गई है, हमारे अल्लाह जमात में नहीं गए, हमारे अल्लाह जमात में नहीं गए, खिलाने वाले अल्लाह हम थोड़ी खिलाने वाले। हमारे अम्मा ने कहा क्या कह रहा हो बच्चा, मेहनत सही तरीके से होंगी मेरा बुजुर्ग और दोस्तों उसका असर होगा। ये वो मेहनत है जिस मेहनत ने आलम के अंदर इंकलाब लाया है, जिस मेहनत ने लोगों से और चीजों से काट कर एक अल्लाह और उसके रसूल की मेहनत से जोड़ा है। ये मामूली मेहनत नहीं है, जो बात यहाँ हो रही वही बात पड़ोस मुल्क में, वही बात हर मुल्क के अंदर की जाए आई नामाल के ताल्लुक से। इसलिए मेरा बुजुर्ग और दोस्तों, एक इंसान के इस दुनिया के अंदर आने का मकसद अल्लाह और उसके रसूल की बात को मानकर इस निजाम के अंदर चलना है। अल्लाह ताला ने खलीफा बताया, इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, खलीफा उसको कहते हैं कि अपनी असल की हूबहू जिम्मेदारी को निभाए, अगर वो जिम्मेदारी को नहीं निभा सकता तो उसको खलीफा नहीं कहा जाता, वो खलीफा कहलाने का लायक नहीं है। और अल्लाह ने हमें खलीफा कहा है, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी, जिम्मेदारी को समझने के लिए बात समझ में आती है। इसलिए मेरे दोस्तों, 5 अमाल के साथ हम अपने घरों के अंदर तालीम दें। 5वीं चीज रह गई थी वो मशवरे की, घर के अंदर मशवरा करना है कि भाई बताओ अल्लाह के रास्ते में निकलने के ताल्लुक से मस्जिद हमारी 100% आबाद हो, 24 घंटे में से कोई घंटा ऐसा ना हो कि मस्जिद आबाद ना हो। मेवात के कारगुजारी आई थी, जब मुल्क का मशवरा होता वो कहने लगे कि हजरत हमारे यहाँ ऐसा माहौल बना है कि करीब है कि अब हमारे लोग भी क्या है, हमारे नौजवान भी क्या है, बुराई की तरफ चल पड़े। तो उनसे पूछा गया कि क्या बात है, वो कहने लगे हमारे यहाँ भी बड़े बड़े मॉल और बड़े बड़े क्या है ये क्या है पिक्चर देखने की चीज है और ऐसे कुछ बता रहे थे, और पूरे बाजार खुलने वाले हैं जिसका असर हमारे नौजवानों पर बहुत होगा। हजरत कहने लगे तुम अपनी मस्जिद को कितनी देर आबाद कर रहे हो, उन्होंने बतलाया इतना, कहा 24 घंटा मेवात के हर मस्जिद वाले कोशिश करे कि हमारे मस्जिद आबाद हो। उन्होंने कोशिश की, अगला सेम आई जोड़ हुआ तो कारगुजारे में उन्होंने बताया कि हजरत उन्होंने जो कोशिश की थी कि भाई जगह ये बन जाए ये बन जाए, उन्होंने अपनी सारी चीजें लपेट कर वहां से खुद बखुद चले गए। मस्जिद की आबादी का असर होता है, जब मस्जिद आबाद होती है अल्लाह के खास रहमत मस्जिद पर उतरती है, और जितने घर मस्जिद से करीब होते अल्लाह उन रहमतों को उन पर फैल देते हैं। मस्जिद सिर्फ 5 वक्त नमाज पढ़ने की चीज नहीं है, बल्कि हर वक्त अल्लाह को याद किया जाए इसकी कोशिश। इसी तरह यही हाल घरों के अंदर हो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा माहौल बनाया था जहाँ मस्जिद नबी आबाद थी, वहां घर के अंदर भी घर आबाद थे अल्लाह और उसके रसूल के जिक्र के साथ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे मैं रात में जब भी जिस वक्त भी जिस पहर में भी किसी घर वाले के पास से गुजरता हूँ तो अशअरी कौम के घरों को पहचान लेता हूँ, अगरचे दीन में मैंने उनके घरों पर उनको न देखा हो मैं पहचान जाता हूँ अशअरी कौम का घर है, इसलिए कि तुम्हारी कुरान पढ़ने की आवाज से मुझे अंदाजा होता है कि यह कुरान ये पढ़ रहा है।
ऐसा माहौल कायम कर रहा है जिसने मेरा दिल बुजुर्ग और दोस्तों बस यही है कि इन चीजों को बनाने के लिए और इन चीजों को करने के लिए अल्लाह के रास्ते में निकला जाए। अल्लाह के रास्ते में निकल कर इसका यकीन हासिल होता है। जो चीज यकीन में आती है अमल के अंदर फौरन वजूद में आती है, वरना बगैर यकीन के आदमी अमल करे तो वो अमल से हट जाता है, अमल का वजन उसे समझ में नहीं आता है। इसीलिए यकीन को हासिल करने का रास्ता अल्लाह ने हम जैसे लोगों के लिए बनाया है। हज़रत सहाबा किराम ने यकीन को हासिल किया तब जाकर मेरे अजीज बुजुर्ग और दोस्तों अमल पर जमने की अल्लाह ने उनके अंदर इस्तेदाद पैदा फरमाया। 13 साल के बाद जिस अल्लाह ने उन्हें मामन दिया था वो अल्लाह उन्हें 13 साल पहले भी अमन में देते। 13 साल के बाद में जिस अल्लाह ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले पूरा मक्का कर दिया वो अल्लाह ताला निकालने से पहले भी कर सकते थे, लेकिन अमल का वजन समझाने के लिए, अमल की अहमियत को समझाने के लिए, खुरूज की मेहनत को समझाने के लिए अल्लाह ताला ने 13 साल उनकी चमड़ियों को उधेड़ दिया। बड़ी मशक्कत, बड़ी कुर्बानी देना पड़ी तब जाकर ये दीन इतना मजबूत जमा कि बिलाल कह रहे अब तो जान निकाल लो लेकिन अल्लाह अल्लाह कहना तो मैं नहीं छोड़ूंगा। अल्लाह का वजन, अल्लाह की कुदरत ऐसी समझ में आएगी। आज हमने मेरा दिन बुजुर्ग और दोस्तों अपने अल्लाह ताला को कमजोर समझ रखा है, अपने अल्लाह ताला को हमने बेसहारा कर दिया असबाब को पूछ कर, असबाब कोई कदर कर। हमारे हजरत एक बड़ी अच्छी मिसाल देकर बताते हैं कि अगर एक सोने की चीज को तुम बुध की शक्ल में डाल दो, एक बुध बना दो और लोगों से कहो इसको ले लो, लोगों से क्या कहो मुझसे कहो तो मैं भी कहूंगा कि ये बुध है मुझे नहीं चाहिए, और उसी बुध को पिघला कर अच्छी तरह से उसके बिस्किट की शक्ल के अंदर सिक्के बना लो, अब लोगों से पूछो कि ले लो इसको तो सबसे पहले मैं ही लूंगी। अरे अभी तो आप आधे घंटे पहले मना कर रहे थे, अस्तगफिरुल्लाह कह रहे थे तो बुध है इसको क्या करेंगे, और अभी किससे क्या सिक्के लेकर जेब में डाल रहे, अभी सिक्के लेकर जेब में डाल रही है वही बुत है, लेकिन पिघलाने के बाद में इसकी हयात बदल गई है, फौरन तदबीरें करना शुरू कर दे। फौरन मसले के अंदर क्या है अपनी जहनों के अंदर एतवार डालकर दलीलें निकालना शुरू कर दे किस तरह से चीज हलाल हो जाए। हजरत फरमाते हमारे यही हाल कुफार करते वही हाल हम कर रहे हैं, सिर्फ बात यह है कि कुफार बुत परस्त है और हम असबाब परस्त बन गए। क्या फरमा रहे हमारे हजरत, कुफार बुत परस्त है और हम असबाब परस्त हो गए, तदबीरें करना शुरू कर देते हैं अल्लाह के हुक्मों पर, काम के अंदर चलता है अरे चलता है ये भी चलता है वो भी चलता है, बस ये बात है मेरे दिल। इसीलिए हजरत सहाबा कराम ने जिस चीज पर अल्लाह के रसूल के और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कहा था वहां चले, जहां से मना किया था वहां से रुक गए, ये नहीं सोचा ये क्यों है ये कैसे क्या करेंगे, अल्लाह के ऊपर निगाह थी, अल्लाह ने आलम में पहुंचा दिया। आज देखो अपने जिले के जमाचारी मराकश, ये वो इलाका है जिस इलाके में हजरत उकबा बिन आमिर नाफे रदियल्लाहु ताला अन्हु जब मराकश के साहिली दरिया पर गए जहां दुनिया खत्म हो जाती है उसके आगे बसने वाला कोई इंसान नहीं है, वहां जाकर समंदर पर ये आवाज लगा रहे थे ए अल्लाह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस मेहनत पर हमें खड़ा किया था उस मेहनत को लेकर आलम में चले, चलते चलते यहाँ पहुंचे, ए अल्लाह अगर मेरे इल्म में ये बात होती कि इस जहाँ के आगे भी कोई जहाँ है कोई लोग बसते तो ए अल्लाह मैं सफर कर वहां तक तेरे दीन की दावत को लेकर जाता। इसलिए कोशिश करना मेरा दिल बुजुर्ग और दोस्तों सहाबा आलम के अंदर चले बगैर वसाइल के बगैर अजबाब के, हमको भी मेरा दिल बुजुर्ग और दोस्तों आलम के अंदर जाना है। आलम की बड़ी हमारे ऊपर जिम्मेदारी, बड़े मसले बड़े हालात है जो जमाते जाकर आ रही है, बड़ी अजीब अजीब कार गुजर है बता रही है। इसलिए मेरा दिल बुजुर्ग और दोस्तों आप में से जिन हजरात के 4 महीने 3 मरतबा अलग गए 5 महीने उनके लिए बता मेरा दास गुजरना हमारा काम ही निकालने वाले अल्लाह, जिन हजरात के 4 महीने 3 मरतबा अलग गए 5 महीने उनके लिए बताए